ओके, अब हम रीड करेंगे AT, AR, AY। हमने ये साउंड रीड किए थे ना अभी। अब हम रीड करेंगे AIL साउंड, AKE साउंड एंड ACK साउंड। ओके, अब इन्हें रीड करने के लिए जैसे हमने किया था ANN, एन में हमने एक लेटर ज्वाइन किया था, जैसे P ऐड किया AN में तो क्या वर्ड बना था हमारा? पैन, मैन। AT में ज्वाइन किया हमने तो B ऐड किया तो बैट। ओके, सेम ऐसे ही हमें इसमें ऐड करना है। AIL, एल, स्पीक करो, AIL। ओके, तो एल, तो इसमें F लेटर ज्वाइन किया, FAIL, फेल। स्पीक करो, FAIL, फेल किया। फेल, ओनली हमने एक लेटर ज्वाइन किया इसमें, फेल, तो क्या वर्ड बन गया हमारा? फेल। ओके, फेल। क्या लेटर ज्वाइन किया हमने? ओनली एफ ज्वाइन करते ही एक हमारा वर्ड बन गया, FAIL, फेल। फेल, कौन सा साउंड आ रहा है? ए साउंड, एल, मेल, रेल, सेम ऐसे ही। अब देखो हमने सेकंड वर्ड बनाया, हमने ओनली क्या ऐड किया है? हमने एम, तो एम ऐड होते हैं मेल, MAIL, मेल। स्पीक किया आपने, क्या वर्ड बना हमारा? मेल बना वर्ड। सेम ऐसे ही थर्ड एग्जांपल है आर, क्या ज्वाइन किया हमने? आर, तो देखो स्पीक करो, RAIL, रेल। ओनली एल तो सेम ऐसे ही रहेगा, ओनली हमने क्या लेटर ज्वाइन किया? आर, तो आर को भी इसी के साथ स्पीक करना है ज्वाइंट करके, RAIL, रेल। क्या वर्ड स्पीक करेंगे आप? RAIL, रेल। ऐसे ही यहाँ ज्वाइन किया हमने एस ज्वाइन किया, तो एस को कैसे स्पीक करेंगे? स से स्पीक करेंगे, तो SAIL, सेल। फेल, मेल, रेल, सेल। आया वर्ड आपकी? देखा, ओनली AIL से हमने कितने सारे वर्ड्स बनाए ना। सेम ऐसे ही और भी वर्ड्स बन सकते हैं। ऐसे ही अब हमारा एक, इसे हम क्या स्पीक करेंगे? एक। स्पीक करो, एक। तो आप केक, आपके बर्थडे पे क्या आता है? केक का आता है ना, तो केक की स्पेलिंग क्या होती है? C। तो देखो AKE में हम क्या ऐड कर रहे हैं? ओनली C, तो स्पीक करो केक। C का जो हमारा स्वर आता है क, केक, CAKE, केक। ओके, C का जो हमारा क्या निकलता है व्यंजन का स्वर? वो साउंड क, तो CAKE, केक। ऐसे ही MAKE, मेक। यहाँ देखो AKE में हमने क्या ऐड किया? ओनली M लेटर ज्वाइन किया, तो क्या वर्ड बना? MAKE, मेक। सेम ऐसे ही यहाँ T लेटर ज्वाइन किया, तो TAKE, टेक। केक, मेक, टेक। ऐसे ही थर्ड है, 4 वाला एग्जांपल है बी, ओनली हमने AKE में क्या ऐड किया है? बी, तो BAKE, बैक। केक, मेक, टेक, बैक। हुआ वर्ड्स? कितने सारे वर्ड्स बने हमारे। इसका साउंड्स क्या था? AKE का, केक, तो केक, मेक, टेक, बेक। ऐसे ही अब थर्ड वाला है हमारा ACK, एक। इसे हम क्या स्पीक करेंगे? एक। तो जैसे एक में हमने B लेटर ज्वाइन किया, ओके, तो क्या वर्ड बनेगा? BACK, बैक। स्पीक करो, BACK, बैक। क्या वर्ड बन गया हमारा? BACK, बैक। सेम ऐसे ही P ऐड किया तो PACK, पैक। RACK, रैक। SACK, सेक। इससे हम क्या कर सकते हैं? वर्ड्स बने हमारे, एक, पैक, रैक। ओके, और भी वर्ड्स बन सकते हैं, स्नैक भी बन सकता है, SNACK, स्नैक। आपने देखा है ना वो। ओके, इससे हम और भी वर्ड्स बना सकते हैं। तो स्पीक अगेन, एल, FAIL, फेल, MAIL, मेल, RAIL, रेल, SAIL, सेल, AKE, CAKE, किक, एक, MAKE, मेक, TAKE, टेक,
BACKE बैक, BAKE बैक, सॉरी, अगेन ACK ek, BACK बैक, PACK पैक, RACK रैक, SACK सैक। ओके, तो आपको ऐसे ही सारे वर्ड्स ज्वाइन करके स्पीक करने हैं। ओके।